असलमकुम मैजन एक बार फिर आपके खिदमत में हाजिर हैं उम्मीद है आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो आए शुरू करते हैं आज का अनुमान खेल की अहमियत व अफादियत क्या खेल के फ़वाद स्पोर्ट अंग्रेज़ी ज़बान के लफ्ज़ डिस्पोर्ट से निकला है जिसका मतलब है खेल या तफरी खेल उन इंसानी अफाल यानी कामों को कहा जाता है जिनसे जिस्मानी और दिमागी हरकत को इस्तेमाल में लाया जा सके कुछ खेलों में जैसे कि क्रिकेट और फ़ुटबॉल में एक अहम अंसर जिस्मानी मशक़ है जबकि शतरंज जैसे खेल में अहम अंसर दिमागी मनसूबा बंदी है आम अल्फाज में हम खेल की तारीफ यूँ कर सकते हैं कि खेल का मतलब है मुकाबला महारत तफरी व तबाह और जिसमानी सरगर्मी यानि कोई भी ऐसा शगल या मश्क़ जो हमारी जिसमानी और जहनी नशो नुमा में अहम किरदार अदा करे उसे खेल कहते हैं मशहूर कहावत है कि एक सेहतमंद दिमाग के लिए एक सेहतमंद जिसम का होना ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं कि हमारा दिमाग भी तंदुरुस्त व तोाना हो तो इसके लिए ज़रूरी है कि अपने जिस्म को तंदुरुस्त व तोाना रखा जाए जिसके लिए हमें खेल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए अगर हमारी ज़िंदगी में खेल ना हो तो हमारा जिस्म बिल्कुल लागर व कमज़ोर हो जाए इससे हमारे जिस्म में मख्तल बीमारियाँ जन्म ले सकती हैं यानी पैदा हो सकती हैं जिससे हमारा जिसम बहुत मुतासर हो सकता है सबके ज़िंदगी में खेलों की अहमियत बहुत अनमोल है मुख्तलिफ खेलों में बाकायदगी से मशगूल रहना इंसान को मुख्तलिफ दायमी बीमारियों से बचाता है खेल वज़न को काबू करने, खून की गर्दिश को बेहतर बनाने और तनाव की सतह को काबू करने में भी मदद करते हैं इसके अलावा खेल बेहतरीन ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा का बायस बनने के साथ साथ हड्डियों को भी मज़बूत बनाते हैं खेल ख्वाह किसी भी किस्म के हो, इंडोर या आउटडोर हर तरह से इंसानी नशोनुमा पर असर डालते हैं जैसा कि इंडोर खेल में लूडो कैरम स्क्वाश, स्नोकर, टेबल टेनिस, स्क्रबल और डार्ट वगैरह शामिल हैं इन खेलों से दिमागी सलाहियतों में इजाफ़ा होता है और जहनी काबिलियत भी उबरती है आउटडोर खेल में क्रिकट फुटबॉल बास्केटबॉल वॉलीबॉल, मुख्तलिफ़ किस्म की दौड़े, टेनिस और बैडमिंटन वगैरह सर फहरिस्त हैं ये खेल हमारे जिस्म को चुस्त लचकदार और फुर्तीला बनाते हैं खेल इंसान में ऐसी कायदाना सलाहियतें पैदा करते हैं जो कोई दूसरी चीज पैदा नहीं कर सकती खेल न सिर्फ हमें जिस्मानी और दिमागी तौर पर फ़ायदा पहुँचाते हैं बल्कि हमारी मजमू शख्सियत में भी निखार पैदा करते हैं खेल से इंसान में किरदार साजी खुद इतमादी और समाजी मेल जोल जैसी अहम खूबियाँ पैदा होती हैं एक अच्छा खिलाड़ी खेलों के जरिए ये तमाम औसाफ अपने अंदर समेट लेता है फिर वो माशरे में मबत रोल अदा करता है इस तरह इसमें दूसरे लोगों के लिए एहसास हमदर्दी मोहब्बत और भाईचारा पैदा होता है खेल से इंसान अपने अंदर सब्र और बर्दाश्त पैदा करता है इस तरह से वो अपनी ज़िंदगी में आने वाले तमाम उतार चढ़ाव का साबित कदमी से मुकाबला करता है इंसान जिंदगी में आने वाली तमाम तर मुश्किल में घबराता नहीं फिर इनका बहादुरी से सामना करता है खेल से इंसान के अंदर वक्त की पाबंदी का एहसास और मुशरे के लिए फ़िक्र पैदा होती है और इंसान में नजम जब्त की पाबंदी का एहसास भी पैदा होता है खेल इंसान की शख्सियत को संवारने में बेहद अहम किरदार अदा करते हैं खेल कूद से इंसान में फर्माबरदारी बर्दाश्त सब्र इंतज़ाम और औरत बर्दाश्त बढ़ती है इंसान इतफाक़ राई से काम करना और हर किस्म के हालात का मुकाबला करना सीख जाता है और खेल में दुश्मन का डट कर मुकाबला करके उसे शिकस्त देने के जज्बात भी पैदा होते हैं खेल के अपने कवायद जवाब होते हैं जो कि खिलाड़ी को नजमो ज़ब्त का पाबंद बनाते हैं खेल के दौरान जब खिलाड़ी नाकाम हो जाए तो वह हिम्मत नहीं हारता और ना ही गुस्सा या नाराज़ होता है क्योंकि एक खिलाड़ी बखूबी जानता है कि हार जीत तो खेल का हिस्सा है खेल ना सिर्फ़ इंसान की जाती ज़िंदगी पर असरंदाज होते हैं बल्कि मुल्क की खुशहाली और तरक्की में भी एक ख़ास हैसियत रखते हैं और तो और खेल वक्त का जिया नहीं बल्कि ये वो वक्त है जो इंसान की मसरूफियत भरी ज़िंदगी को खुशगवार बनाता है खेलों के मुकाबलों से मुख्तलिफ मुल्कों और कौमों के दरमियान दोस्ती फ़रो पाती है बाहे में अख्तलाफात की शिद्दत में कमी आती है और आलमी सतह पर इंसानों के दरमियान इतिहाद देखने को मिलता है हमें भी चाहिए कि हम भी किसी न किसी खेल को जिंदगी का हिस्सा बनाए ताकि हम तंदुरुस्तो तवाना रह सकें